સુરત શહેરના પૂણા પોલીસ મથકના વિસ્તારમાં આવેલ નવા કમેલા વિસ્તારમાં મહિલા સામે ભાભી નામની મહિલા બુટલેગઢના માણસોએ એક યુવકને ઢોર માર મારતા મામલો ફરિયાદીના પરિવારે પૂણા પીઆઈ પાસે ન્યાયની લગાવી પુકાર મહિલા બુટલેગઢ અને તેના સાગરીતો દ્વારા યુવકને ઢોર માર મારાતા યુવક મેડિકલ કોલેજમાં સારવાર કરાવવાની નોબત આવી મહિલા ફરિયાદીના આક્ષેપો મહિલા બુટલેગઢ પાસા બે વાર જઈ આવી છે અને હજી પણ વર્ષોથી દારૂના ધંધામાં સક્રિય છે વધુ તપાસ પૂણા પોલીસ હાલમાં કરી રહી છે ઘાયલ યુવકની માતાનો આક્ષેપ છે કે મહિલા બુટલેગર અને તેના સાગરીતો દ્વારા તેના છોકરાનો મોબાઈલ છીનવી લીધો અને ત્યારબાદ ઢોર માર માર્યો ઘાયલ યુવકને હોસ્પિટલ લઈ જવાતા તેને માથાના ભાગે પર ટાંકા આવ્યા અને તેને ખૂબ જ લોહી વહ્યું પોલીસ પાસે ন্যায়ની માંગણી સાથે દરેક આરોપીને કડક સજા કરવાની પુના પોલીસે અપીલ કરી છે હાલમાં આ સમગ્ર મામલે પુના પોલીસે ગુનો નોંધીને આગળની કાર્યવાહી શરૂ કરી છે બ્યુરો રિપોર્ટ ડેલી ઇન્ડિયા ટીવી મેરા નામ સાયસ્થમ હેમુશાય મે નયે કમેલે પે રહેતી મેરા લડકા વિમલ લેને ગયા તો હાંપે દાદુવાલે કે ઉધર તો ઉસકે લડકે ને મેરે લડકે પર છીટા કેરાયા पानी का तो मेरे लड़के ने बोला तूने क्यों गिराया पानी का छिटा तो बोले जा बोले तो मेरे लड़के को खेस तान के ये लोग मारने लग गए मोबाइल छिंदाले ना मोबाइल छीन के ये लोग ने बोले थे मोबाइल लेने आ जा बोले घर के ऊपर बोले तो उसने दो दोस्तारों को लेके गया क्या चल भाई बोले मोबाइल लेकर आएंगे भाई मेरा मेरी अम्मी मेरे को चिल्लाएंगी तो मोबाइल लेने गए तो दोस्तार लोग खड़े थे तो दोस्तार को पीछे धक्का मार दे ना मेरे लड़के को गिरोड़ बना लिए ग्राउंड बना के मेरे लड़के को हमला करे लोग ने मारे दुनिया भर का इधर छः सात टाके आए ले इधर मारे ले में लथपथ होकर मेरा लड़का आया उसने मारा और क्या धंधा वो धंधा दारू का धंधा करते उसने ये एक इंसान मेरा लड़का नहीं है उसने कई बार ऐसे लड़कों को मारे ले घर पे बुला के मारती वो लोग तीन चार औरतें थी पंकज था उसका जवई था उसकी दोनों लड़कियाँ थी वो भाभी भाभी बोलते भैया नहीं बोलते उसको वो कहती बोले मैं कुछ नहीं कर सकते तुम लोग मेरा जो करना है तुम कल पुलिस स्टेशन में भी मेरे को धमकिया दे दी थी वो बोले तुम लोग तुम लोग जो करना है वो कल लो बोले हम तो लोग छुट आएंगे पर तुम लोगों को छोड़ने की नहीं बोले तुम एफ आई ले लो बोले कौन सा विस्तार पुलिस स्टेशन मेरा निम्बायत ए पूना पुलिस स्टेशन लगता पुलिस के पास आप गए तो क्या पुलिस वाले पास गए तो पुलिस वाले ने हमारे को मतलब एफ आई आर में लिखे सब कुछ लिखे ना फिर वो लोग ने दो दिन हँके ना शाम को एक दिन हँके सुबह में शाम को छोड़ दिया वो लोग ने वो लोग ने मतलब थोड़ी बहुत मदद करे फिर बाद में यूँ कहते वो लोग भी के बोले लड़के की गलती थी मेरा लड़का अकेला थोड़ी गया था अकेला गया तो दस बारह जन थे वो लोग ना वहाँ पे कैमरे भी लगे हुए मेरे को बस इंसाफ चाहिए बस मुझे कि मैं लड़के की जान जा सकती थी कल के दिन दारू कई दारू का धंधा ये बंद कराओ ये एक बार का नहीं है ये ये बार बार ये ये बार बार ये होता है ऐसा कितनी बार लड़कों को ये बुला के मारे ले ना दो तीन बार फांसे में गए ले औरत भाभी करके दो तीन बार फांसे में गए ले वो औरत पूना पुलिस स्टेशन के को क्या बोलना चाहते हो कि दारू का चलता मैं बस पूना मैं, मैं। पूना पुलिस स्टेशन को सर को यही पीआई को यही बोलना चाहती मेरे को इंसाफ चाहिए ना बस मैं ये दारू का धंधा ये बंद कराए ये लोग बहुत दादागिरी करते उसके इतने इतने बच्चे छोरी चप्पू लेके निकलते भाई उसकी माँ को बोलने जाते तो माँ घर में खींच के मारती हुई वहाँ पे कैमरे भी लगे हुए अगर मेरे मेरे पे विश्वास नहीं तो पुलिस वाले ने वहाँ से कैमरे लेकर आए ले न उनके पास भी कैमरा है वो लोग मोबाइल में भी चेक कर रहे हैं चलाते हैं। कम से कम बीस एक साल हो गए उसको दारू का धंधा चलाते हैं पुलिस का वो मुझे नहीं पता एक्शन लेती नहीं लेती पर दो बार फांसे में गए दो तीन बार फांसे में गए वो औरत एक्शन नहीं ले रहे वो अभी मेरा लड़का इतना ज़्यादा सीरियस से हद से ज्यादा उसका पूरा खून में भरा हुआ है हमारे आगे पीछे कोई नहीं है बस मैं सर को इतना कहना चाहती कि मेरे को इंसाफ चाहिए मुझे इंसाफ चाहिए बस